तो क्या कभी तुमने सोचा है कि तुम्हें हिचकी क्यों आती है? हमें बचपन में ये बताया गया है जब कोई याद करता है तभी हिचकी आती है। पर हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की एक चीज़ होती है जो सांस लेने में हमारी मदद करती है, ऊपर नीचे होती है। और जैसे हम जब ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो हमारा जब पेट फूल जाता है, और जब जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो पेट फूलने की वजह से डायफ्राम हमारा अजीब तरीके से बिहेव करने लगता है। और गले के अंदर मौजूद एक मसल होती है जो ऊपर नीचे होती है सांस लेने पे, वो भी ऐसी मतलब सांस लेने में वो हो जाती है, इसलिए हमें हिचकी आती है।